गुड मॉर्निंग एवरीवन, हाउ आर यू? अगेन यू आर वेलकम। एज वी हैव कंप्लीटेड आवर लास्ट वी कैन से प्रीवियस चैप्टर, दैट वाज ए डिस्कोर्स ऑन प्रेयर रिटन बाय महात्मा गांधी। इट वाज लिटिल बिट डिफिकल्ट। इफ यू आर हैविंग एनी प्रॉब्लम, आई एम हियर, आई कैन एक्सप्लेन इट अगेन। सो नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस, दैट इज द नेक्स्ट चैप्टर। द वर्ड मीनिंग ऑफ द चैप्टर आर ऑल्सो गिवन हियर, ए मैंस ट्यूशन। ए मैंस ट्यूशन द नेम ऑफ द चैप्टर। हियर इन द हैम लैम्ब्रेट, एच एम लैम्ब्रेट इज अ राइटर ऑफ द चैप्टर। सो वट वी विल डिस्कस इन दिस चैप्टर इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। दिस इज नॉट दैट बिग चैप्टर, वी कैन से दैट इज दैट विल बी कंप्लीटेड इन आई थिंक 20 or 25 minutes। लेट्स रीड इट। देर वॉज ए ग्रेट फीस्ट बींग हेल्ड इन द हाउस ऑफ ए सर्टेन जेंटलमैन। फीस्ट मतलब दावत, got it? A grand treat. There was a great feast being held in the house of a certain gentleman. एक gentleman के घर में दावत चल रही थी। It was his birthday. And what was the reason for the feast? That was the birthday of a man. And many of his relations had come from far and near. और many relatives came there to greet the person from far or come to greet him and bring him gifts, and they also brought gift for him. He entertained his guest, उसने अपने guest का मनोरंजन care किया। It was his duty to look after them well, क्योंकि it was the duty of a host to look after the guest. So he was also doing the same things. In the evening he gave a great feast. शाम को उसने दावत दी। And the gift which the guest brought were placed in the center of the hall. And you know, the gift which were brought by the host, they all were placed in the center of the hall, so that all might see him, so that everybody can see them, the gift. Yani, it was the birthday of a gentleman, and a lot of relatives came there to greet him, and they also brought some gift for him, and the gentleman also taken care of them, and he also served them the feast in the evening. When the feast was over and the guest had gone away, the man went towards the place where the gift were. When the feast was finished and the guest had departed to their places, the man, the host, went towards the place where the gifts were. वहाँ उस स्थान की तरफ गया जहाँ गिफ्ट रखे हुए थे। And began to put them away carefully. और एक एक करके उनको दूर रखने लग गया। As he did so, he suddenly caught a sight of a shadow of a man's head on the floor of the hall. When he was doing this, placing the gift aside, he suddenly caught a sight that somebody is on the roof, hiding himself, trying to hide himself. उसने देखा कि कोई कोई है ऊपर। He knew that there must be someone hiding in the roof. वो जानता था कि कोई कोई है वहाँ पे जो अपने आप को छत पे छुपा रहा है। Somebody is hiding himself in the roof. And realized that there was a thief up there. What did he realize? He came to know that somebody was there and that was a thief. He called his servant and said, "All the guests have not yet been fed. Bring back the dishes." And what did he do? When he saw that somebody is on the roof, he called his servant and ordered him that all the guests had not fed. सभी गेस्ट को भोजन नहीं कराया। Bring back the dish. दोबारा से वो खाना लेके आओ। The servant did as he was told. He brought back several dishes and waited for his master to tell him to serve them. The servant did the same as he was ordered. He brought all the dishes and he was waiting for the order of his master. But the old man told him to leave them and go. लेकिन उसने बूढ़े आदमी ने कहा कि आप इन चीजों को छोड़ दो यहीं पे। And he ordered his servant to go from that place. As he wished to be alone, जैसे कि उसकी इच्छा थी कि वो अकेला रहे। Then he looked up at the man who was hiding in the roof and said. तभी उसने उस आदमी की तरफ देखा जो अपने आप को छत में छुपा के रखा था और बोला,
इट इज गुड ऑफ यू टू कम टू माई हाउस ऑन माई बर्थडे। कह रहा कि ये बहुत अच्छा किया आपने, आप मेरे बर्थडे पे आए। आई थॉट दैट ऑल द गेस्ट हैड लेफ्ट बट यू हैव नॉट बीन येट सर्व। आई थॉट दैट यू ऑल द गेस्ट हैड लेफ्ट द प्लेस बट आई मिस्ड वन पर्सन दैट यू आर। प्लीज कम एंड शेयर दिस हम्बल मील विद मी। आओ आप ये खाना खाओ मेरे साथ। द थिप वॉज वेरी मच अफेयर्ड एज ही क्लाइम डाउन फ्रॉम हिज हाइडिंग प्लेस। अपने छुपे हुए स्थान से जब जैसे वो थिप आ रहा था, वो डर रहा था। बट ही वॉज सरप्राइज टू फाइंड हिमसेल्फ ट्रीटेड एज ऑल अदर द गेस्ट। बट वेन ही केम देयर ही सरप्राइज बिकॉज ही वॉज ऑल्सो गेटिंग द सेम ट्रीटमेंट एज द अदर गेस्ट हैड गॉट। यानी कोई दुर्भावना नहीं है, कोई भेदभाव नहीं है, सेम ट्रीटमेंट उसके साथ हो रहा था, खाना उसको परोसा जा रहा था। हिज होस्ट सर्व हिम विद द ग्रेट कॉर्टेसी एंड वेन ही रोज टू लिव। उसके होस्ट ने उसको बड़ी विनम्रता से उसको खाना खिलाया। वेन ही रोज टू लिव, जब वो खड़ा हुआ जाने के लिए, कौन द थिप, द ओल्ड मैन गेव हिम ए गिफ्ट एंड बैग ऑफ कॉइन्स। उस बूढ़े आदमी ने उसको गिफ्ट दिया and he also gave him a bag of coins, सिक्कों से भरा बैग दिया। and himself took him to gate of the courtyard, और courtyard के वो आगे का हिस्सा था ना, उसके गेट तक उसे छोड़ने के लिए गया। who, the old man, to whom, to the thief। अच्छे से खाना खिलाया, खाना खिलाने के बाद में उसको गिफ्ट दिया, गिफ्ट देने के बाद में उसको पैसा दिया, coins दिए। Several years later, the old gentleman's birthday feast was again being held. कई सालों बाद again the old man was having his birthday. Many guests came and brought him gift. ऐसे बहुत से guest आए and brought gift for him. And as he was greatly loved, some of the gift were beautiful. और बहुत से गिफ्ट उसको बहुत पसंद आए। सम ऑफ द गिफ्ट वर वेरी ब्यूटीफुल, एज ही ग्रेटली लव्ड दिस गिफ्ट वर वेरी ब्यूटीफुल। टुवर्ड्स द एंड ऑफ द इवनिंग ए स्ट्रेंजर केम ब्रिंगिंग ए स्मॉल बॉक्स फॉर द ओल्ड मैन। टुवर्ड्स द एंड ऑफ इवनिंग, जैसे वो बर्थडे था जब वो ओवर हुआ, सेकेंड वाला बर्थडे कुछ सालों बाद में, ए जेंटलमैन केम, एक जेंटलमैन आया, ए ब्रिंग ए स्मॉल बॉक्स फॉर ओल्ड मैन, उस ओल्ड मैन के लिए एक छोटा सा बॉक्स लेके आया। ही रिफ्यूज टू टेल हिज नेम बट आस्क्ड इफ ही कुड सी द ओल्ड मैन हिमसेल्फ। उस जेंटलमैन ने अपना नाम बताने से मना कर दिया और उसने रिक्वेस्ट की कि क्या मैं खुद मिल सकता हूँ उस ओल्ड जेंटलमैन से। When the old man opened the box, he found inside a precious pearl worth a great deal of money. एक बहुत सा सुंदर मोती और बहुत से पैसे उसके साथ थे। He told his servant to bring the stranger immediately. जब उस old man ने वो सब देखा, then he ordered his servant to bring that gentleman, to bring that stranger immediately. क्या आप गैस लगा सकते हो कौन था वो? ये वही चोर था जो फर्स्ट उसका बर्थडे था, चोरी करने आया था ना। ही वॉज द सेम थिंग हु केम देयर। द स्ट्रेंजर एंटर्ड, एज ही अप्रोच्ड द ओल्ड जेंटलमैन ही बोड लो। वो स्ट्रेंजर आया, एनी वेंट नियर द जेंटलमैन, ही बो, उसने थोड़ा झुककर उसको रेस्पेक्ट किया। ही न्यू दैट हिज होस्ट वॉज अनेबल टू रिकॉग्नाइज हिम बिकॉज हिज साइट वॉज डिम एंड ही न्यू दैट कि हिज ओल्ड host would not recognize me because he becomes too much old and his sight is also weak. So he went nearer and said quietly. वो उनके पास गया और धीरे से लो आवाज में बोला, I am the one whom you helped greatly many years ago. कहता कि मैं वही हूँ जिसकी आपने help की थी सालों पहले। It was very kind of you to feed me. Feed का मतलब था भोजन कराना। ये बहुत अच्छा, बहुत काइंड, आपका काइंड काम था, आपने मेरे को खाना दिया। When I came to your house uninvited, and you know,
इट वॉज बर्थडे ऑन द डे आई वॉज अनइनवाइटेड बिकॉज आई वॉज द थिप एट द टाइम एंड आई केम हियर टू स्टील द थिंग्स बट यू ब्रॉट मी यू सॉल्व मी यू गिव मी रेस्पेक्ट एंड द ओल्ड इन ओल्ड मैन रिप्लाइड इट इज अ ग्रेट जॉय टू हियर दैट आई वॉज एबल टू डू समथिंग गुड टू यू ओल्ड मैन ने कहा कि बहुत अच्छी बात है कि मैं कुछ सक्षम हूँ आपको कुछ देने के लिए इट इज माई ड्यूटी टू लुक आफ्टर यू ये मेरा ड्यूटी था आई वॉन्ट यू टू हैव अ डिनर विद मी बट इन ऑर्डर टू इन्वाइट यू आई मस्ट फर्स्ट नो योर नेम अगेन द ओल्ड मैन वॉज सेइंग टू हिम कि आई वॉन्ट दैट यू शुड हैव डिनर विद मी बिफोर आई इन्वाइट यू बिकॉज बट आई वॉन्ट टू यू नो योर नेम द मैन हु हैड ब्रॉट द प्राइसलेस गिफ्ट रिप्लाइड कौन लेके आया था प्राइसलेस गिफ्ट द थिप हु चेंज्ड नाउ इन अ जेंटलमैन सर वंस बिफोर ऑन अनदर ओकेजन लाइक दिस सर बहुत पहले की बात है ऐसा ही कुछ उत्सव था यू इन्वाइटेड ए गेस्ट विदाउट नोइंग हिज नेम आपने एक गेस्ट को इन्वाइट किया था विदाउट नोइंग हिज नेम उसका नाम जाने बिना Actually, you did not know the name of the person. You invited the guest without knowing his name. The guest was hiding in your roof and wishing you ill. And the guest at the time was hiding in the roof and he was wishing you ill. यानी तुम्हारा बुरा चाहता था वो उस टाइम पे क्योंकि वो चोर था. Yet you treated him with honor and courtesy. फिर भी आपने उसको honor दिया, सम्मान दिया. विनम्रता से उसको प्यार किया कुड यू नॉट इन्वाइट देम हिम टुडे एज यू डिड देन क्या आप उसे आज नहीं इन्वाइट करेंगे जो आपने पहले किया यानी कौन था वो चोर वो घर पे क्या करने के लिए आया था चोरी करने के लिए आया ये सुनो और तब उसके जो गेस्ट होस्ट था उस जेंटलमैन ने उसको देख लिया था और उसको अच्छे से खाना खिलाया प्यार से और उसको कॉइंस दिए थे ये वही बंदा है सेम कह रहा कि आप दोबारा ऐसा नहीं करेंगे उस टाइम पे आपने नाम नहीं पूछा आप नाम पूछ रहे हो द ओल्ड जेंटलमैन रिमेंबर्ड हाउ ही हैड फाउंड द थिप हाइडिंग इन हिज रूम देन ओल्ड जेंटलमैन केम टू नो ऑल द इंसिडेंट विच हैड हैपेंड विद हिम एंड ही केम टू नो दैट हाउ ही फाउंड ए मैन हु वाज हाइडिंग इन द रूफ एंड द स्ट्रेंजर एक्सप्लेन्ड हाउ द काइंडनेस शोन टू हिम ऑन दैट ओकेजन हैड चेंज्ड हिज लाइफ उस स्ट्रेंजर ने एक्सप्लेन किया हाउ द काइंडनेस शोन टू हिम कि वो जो काइंडनेस उसके प्रति दिखाई गई थी ऑन दैट ओकेजन हैज चेंज हिज लाइफ उसने उसकी जिंदगी को चेंज कर दिया दैट ओकेजन सिंस दैट डे ही हैड गिवन अप हिज इविल वेज एंड ट्राई टू अर्न हिज लिविंग बाय ऑनेस्ट वर्क उस दिन से Since that day, उस दिन से he had given up all his evil, अपने सारे बुरे काम उसने छोड़ दिए and tried to earn his living by honest work, और अपनी आजीविका honestly कमाने लग गया honest work करने लग गया As years went by, सालों बीत गए he became very rich, अब वो बहुत पैसे वाला हो गया who becomes very rich? The thief. But that did not make him arrogant. लेकिन वो उससे कोई घमंडी या arrogant नहीं हुआ It was his duty, he felt, to show to others the same kindness. ये जो kindness आपने उसके प्रति दिखाई वही वह बंदा उसी same kindness को लेकर चल रहा है That had been shown by him by the gentleman. जो आपने kindness इसके प्रति दिखाई थी same kindness he is also following and he also showing the same kindness to the other people. The old gentleman was deeply touched by the story. वो जो gentleman था old, was deeply touched. वो बड़ा touch, मतलब उसको बहुत अच्छा लगा. And when all the other guests had left, जब सारे guests चले गए, he turned to the stranger and said to him. उसने stranger की तरफ मुड़ा और उसे बोला, You see, I have many sons and grandsons. कह रहा कि तुम्हें पता है? मेरे बहुत से बेटे और ग्रैंड सन्स हैं बट नन ऑफ देम सीम्स सो डियर टू मी दिस नाइट एज यू लेकिन
उनमें से कोई भी मुझे इतना प्रिय नहीं लगा जितने कि आप। टू हुम ही वॉज सेइंग दिस टू द जेंटलमैन द थिप हु चेंज इन टू अ जेंटलमैन थ्रू ए लिटिल काइंडनेस विच आई डिड टू यू सो मैनी ईयर्स अगो, एक छोटी सी दयालुता विच आई डिड टू यू जो मैंने आपके साथ दिखाई सो मैनी ईयर्स अगो, बहुत सालों पहले, अदर एक्ट ऑफ काइंडनेस हैव बीन बॉर्न, उस काइंडनेस के साथ बहुत सी काइंडनेस भी जन्म ले चुकी है। एंड नाउ देर इज नो लिमिट टू द नंबर ऑफ सन्स एंड ग्रैंड सन्स, और अभी कोई लिमिट नहीं है, बहुत से सन्स हो गए, ग्रैंड सन्स हो गए, एंड ग्रेट ग्रैंड सन्स ऑफ द स्मॉल स्मॉल डैड ऑफ माइन, बहुत से ग्रैंड सन्स, ग्रेट ग्रैंड सन्स भी हो गए उस मेरे छोटे से काम। आई एम ग्रेटफुल टू यू बिकॉज यू हैव बीन द मीन्स ऑफ पासिंग ऑन दैट काइंडनेस, लेकिन मैं आपके प्रति बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ क्योंकि आप एक मेरा एक साधन हो गए, मेरी उस काइंडनेस को आपने पास किया और आप खुद एक अच्छे इंसान में चेंज हो गए। यू आर इंडीड ए ट्रू सन टू मी, तुम मेरे सच्चे पुत्र हो, सच्चे सन हो। हु वॉज इंडीड ए ट्रू सन टू हिम, द जेंटलमैन हु वॉज थिप बिफोर ईयर्स अगो, एंड इट वॉज वेरी गुड ऑफ यू टू कम टू मी एंड टेल मी योर स्टोरी, और बहुत अच्छा किया आपने दैट यू केम हियर एंड यू टोल्ड मी द स्टोरी दैट वॉज हैपन विद मी। सो माई डियर चिल्ड्रेन, दैट वॉज द चैप्टर की एक हाउ ए ओल्ड मैन चेंज ए थिप इन टू ए जेंटलमैन बाई शोइंग हिज काइंडनेस। अगर उस टाइम पे वेन द बजट थिप वॉज हाइडिंग इन द रूफ, इफ यू वुड सी हिम, और उस टाइम पे उसको पुलिस में या उसको पनिश करता, देन द मैन वुड नॉट चेंज, वो बंदा कभी भी चेंज नहीं होता, यस और नो? लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, ही शोड द कॉटेशी, कितनी बड़ी कॉटेशी दिखाई उसने, he called his servant and said to him ki all the guests had not been fed, bring dishes again and I will give food to needy person. Then he called the thief, don't worry, you should come and share meal with me, aur uske baad mein usko khana khilaya, jo chor tha wo bechara darta hua aaya nahi se, uske baad mein usko khana khilaya, khana khila ke baad mein usko gift diya aur fir usko coins diye, tab ho sakta hai uska mind change hua ho, उस किसका, उस चोर का, और उसने अच्छी राह पकड़ने की कोशिश की हो, और जो कॉइन्स उसने उसको दिए थे उससे उसने कोई बिजनेस शुरू किया हो, और इसके बाद में जब वो बंदा भी नहीं बोला उसको, वो वापस आया सेम डे, मतलब सेम जन उस बर्थडे था उसका, उस दिन आके उसने सब कुछ वट एवर हैपन विद हिम कि कैसे आपने एक ऐसे बंदे की हेल्प की थी, किस तरीके से आपने एक चोर को एक जेंटलमैन में चेंज किया, आप ही के कारण ऐसा हो चुका और आज मैं एक अच्छा इंसान बन के आया हूँ आपके सामने, और फिर कह रहा है कि मेरे इतने ग्रैंड सन्स हैं, काफ़ी कुछ है, लेकिन आप मेरे लिए स्पेशल हो। द ओल्ड मैन वॉज सेइंग दिस टू द जेंटलमैन, क्योंकि मेरी जो काइंडनेस थी, मेरी जो पोलाइटनेस थी, वो आपने ली और आपने उसको फैलाया, इसी कारण मैं आपके लिए बड़ा बड़ा आभारी हूँ, एंड यू आर माई ट्यूशन, गॉट इट, मैंस ट्यूशन, दैट इज द ऑल्सो ए टाइटल, दैट इज ऑल्सो ए टाइटल, कि वट डू यू मीन बाई दिस टाइटल मैंस ट्यूशन, ए पर्सन हुम ही चेंज्ड फ्रॉम थिप इन टू ए जेंटलमैन एंड ही बिकम्स रियल जेंटलमैन, दैट इज वाई वी कैन से दैट इज द मैन द थिप वॉज द ट्यूशन ऑफ द ओल्ड मैन, इज द क्लियर। इन दिस चैप्टर वी हैव डिस्कस्ड हाउ कैन ए पर्सन पोलाइटली चेंज द क्रिमिनल इन टू ए, हाउ कैन ए पर्सन bring the criminal in the mainstream of the Vikansa society, that is a lesson which I have taught you. About the text we will going to discuss, a man's tuition is a touching story about an old gentleman who treated a thief generously, yani ek aisi story to choti dil ke ekdam nazdeek wali story jo ki ek old gentleman ki quarter se dikhati hai। इंस्टेड ऑफ गिविंग हिम एनी पनिशमेंट, अगर वो उसको पनिशमेंट दे देता तो उसके प्रति उसके दिमाग में और भी नफरत पैदा होती उस चोर के, वो छूट के आता, वो उसको कुछ नुकसान पहुंचाता या वो चेंज नहीं होता अपनी लाइफ में कभी भी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, ही डिड नॉट पनिश हिम। द जेंटलमैन्स काइंडनेस टच द हार्ट एंड माइंड ऑफ द थिप, उस जेंटलमैन की काइंडनेस ने उस थिप के दिल और माइंड को टच किया, उसकी भावनाओं को टच किया।
हु बिकेम रिफॉर्म्ड पर्सन एंड गेव ए सरप्राइज गिफ्ट टू द जेंटलमैन। वो एक अच्छा बंदा बना और उस जेंटलमैन को एक सरप्राइज गिफ्ट लिया, क्या करके एक अच्छा इंसान बनकर। ओके जी, तो दीज आर द क्वेश्चन। वट वॉज द ओकेजन ऑफ फीस्ट इन द हाउस ऑफ जेंटलमैन? इट वॉज द बर्थडे ऑफ जेंटलमैन। हु वर द गेस्ट इन द फीस्ट? हिज रिलेटिव्स वर द गेस्ट इन द फीस्ट। Why were the gift placed in the center of the hall so that everybody can see them? What a strange thing did the gentleman notice after the feast was over? He noticed somebody is hiding himself in the roof. What did the gentleman order his servant to bring back the dishes? Because all the guests had not been fed. One guest was also left, that was gentleman. That was the thief. What was in the box brought by the stranger on the gentleman's birthday? A precious pearl. Why was the gentleman unable to recognize the stranger? Because he was too much old and his eyes becomes weak. Who was the stranger? The thief was the stranger. What did the gentleman give to the thief? Give to the thief. Thief ने coins दिए थे so that he can change his life. क्योंकि gentleman को पता था ये क्या है? चोर है. क्या है ये? चोर है. So these are the one-line answers. How did the gentleman recognize the stranger? Because the stranger himself told him about the story. All the story he explained him, that is why he recognized him. How did the kindness of gentleman influence the life of a thief? Kindness of gentleman influenced the life of thief, that the thief forgave, we can say, given all his bad habits, and he just tried to make himself a nice gentleman, and he earned something from that coins which was given by to the gentleman. What did the gentleman say to the stranger at the end of the story? उसने क्या कहा था कि मेरी काइंडनेस को आपने बहुत बढ़ाया है, मेरे सन्स ग्रैंडसन्स काफी हैं लेकिन आप मेरे लिए सबसे स्पेशल हो, यू आर माय ट्रू सन। सो दीज आर द क्वेश्चंस। एक्सप्लेन द टाइटल ऑफ द स्टोरी द मैन्स ट्यूशन। आई हैव एक्सप्लेन यू कि दिस इज द टाइटल ऑफ द स्टोरी द मैन्स ट्यूशन मीन्स ए जेंटलमैन ओल्ड जेंटलमैन हैड नॉट ट्रीटेड द थिप एज ए पनिशेबल वे, ही ट्रीटेड हिम एज अ नाइस वे एंड दैट्स व्हाई ही चेंज्ड हिज लाइफ एंड Not only he saves his life, he also shows his kindness to the others also. So my dear children, that is the chapter which I have explained you. I will also give some questions from this chapter. I hope you understood that. Okay, bye.